देखो कितना मजा आ रहा है काठ के घोड़े की सवारी करते हुए। चिंटू झूले को रोको। क्यों, क्या हुआ? अरे रोको तो जल्दी। ठीक है, रोकता हूँ झूला को। चिंटू, लगता है ये बिल्ली मौसी हमसे कुछ कहना चाहती है। तुम्हें कैसे पता? तुम इसकी बहन हो क्या? अरे देखो ये बिल्ली रो भी रही है। रो रही है तो हम क्या करें? कुछ ना कुछ इसके साथ हुआ होगा तभी तो ये रो रही है। मुझे लगता है कि ये हमें कहीं बुलाकर ले जाना चाहती है। तो तुम चली जाओ, मैं तो झूले पर खेलूंगा। चलो, नहीं तो पापा को बता दूंगी कि तुमने अलमारी में से मिठाई चुरा कर खाई है। नहीं नहीं, पापा को मत बताना। चलो चलता हूँ। चल बिल्ली मौसी, जहाँ तू लेकर जाना चाहती है हमें। चिंकी, ये बिल्लियाँ शेर की मौसी होती है, तो कहीं ये हमें शेर के पास तो नहीं ले जा रही है। यहाँ गांव में शेर कहाँ से आएगा? डरना बंद करो और चलते रहो। अरे वो क्या चीज है चिंकी? देखो वो रोड के बीचों बीच पड़ा हुआ है। मुझे तो वो बिल्ली का बच्चा लग रहा है। चलो पास से चलकर देखते हैं उसे। लगता है ये इस बिल्ली का बच्चा है और ये रोड पर किसी कार से कुचल गया है। चलो इस बिल्ली के बच्चे को डॉक्टर के पास लेकर चलते हैं। हाँ जल्दी ले चलो। डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, अरे वो डॉक्टरवा, बाहर निकल। कौन बदतमीज है जो इतना चिल्ला रहा है? बता चिंटुआ, तू इतना चिल्ला क्यों रहा था? डॉक्टर साहब, इस बिल्ली के बच्चे को बचा लीजिए। इसे रोड पर किसी गाड़ी ने ठोकर मार दिया है। चलो इसे यहाँ से लेकर जाओ। अरे मैं इंसानों का इलाज करता हूँ, बिल्ली के बच्चे का नहीं। जल्दी इसका इलाज करो, नहीं तो गोली मार दूंगा। अरे बाप रे बाप, तुम्हारे पास बंदूक कहाँ से आ गया चिंटुआ? इलाज करेगा कि ठोकूं यहीं पे? इलाज करूंगा, इलाज करूंगा, मुझे ठोकना मत। ले चलो इस बिल्ली के बच्चे को अंदर। चिंटू, तुमने सुना? वो छोटी बिल्ली अभी अभी बोली। हाँ चिंकी, मैंने भी सुना। बिल्ली मौसी, तुम्हारा बच्चा बच गया। तुम दोनों अब इसे लेकर जा सकते हो, ये बिल्कुल ठीक हो गई है। चलो चिंटू, अब घर चलते हैं। चिंकी, देखो ये बिल्ली का बच्चा कितना प्यारा है। हाँ चिंटू, बिल्ली मौसी, अब तुम अपने बच्चे को लेकर जाओ। वो दोनों तो चले गए। चलो अब हम भी घर चलते हैं। अरे चिंटू, वो देखो, बिल्ली अपने सभी बच्चों को हमारे घर लेकर आई है। ये सब बिल्ली के बच्चे कितने प्यारे हैं चिंकिया। अरे चिंटू, चलो नदी में नहाने चलते हैं। अरे ओ बिल्ली, तू मुझे इतना घूर घूर के क्यों देख रही है? मुझे बचाओ चिंटू इस बिल्ली मौसी से। अरे ओ बिल्ली, तू मुझे इतना घूर घूर के क्यों देख रही है? मुझे बचाओ चिंटू इस बिल्ली मौसी से। चिंटू, वो इन बिल्लियों की माँ उस सुपर हीरो को देखते ही क्यों भड़क गई और अब वो उसे दौड़ाकर पता नहीं कहाँ लेकर गई है। अरे हाँ चिंकी, ये बात मेरे भी समझ में नहीं आई कि सुपर हीरो को देखकर वो बिल्ली इतना गुस्सा क्यों हो गई। सुपर हीरो को छोड़ो, चलो बिल्ली के बच्चों के साथ खेलते हैं। देखो ये कितने प्यारे हैं। हाँ आ जाओ, मैं तो इसके साथ खेलूंगी। देखो इसकी आंखें बहुत सुंदर हैं और मैं इन दोनों के साथ। चलो आ जाओ बिल्ली के बच्चों, और तुम मेरे पास आ जाओ। अबे बिल्ली, तुम मेरे ही पीछे क्यों पड़ गई? मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है?
छोड़ देना मुझे रे। अरे दादा गिर गया। नहीं नहीं मुझे मत काटना बिल्ली मौसी। अरे कम से कम ये बता दो कि मेरा कसूर क्या है। मियाऊ, ये मियाऊ क्या है? मैं किसी मियाऊ याऊ को नहीं जानता बिल्ली मौसी। नहीं नहीं रुको रुको। सुबह मैंने एक बिल्ली के बच्चे को साइकिल से कुचला था। कहीं वो बच्चा तुम्हारा तो नहीं था? क्या? मर गया रे दादा। भागो। मेरी मत मारी गई थी जो इस बिल्ली के बच्चे को साइकिल से कुचला। अब ये मुझे नहीं छोड़ेगी रे दादा। पता नहीं कहाँ कहाँ काटेगी। मजा आ रहा है बिल्ली के बच्चों इस गाड़ी पर सवारी करते हुए। चिंटू देखो ये कितने अच्छे लग रहे हैं इस खिलौने वाले ट्रेन पर बैठकर। अरे मोरी मैया, ये सब क्या चल रहा है मेरे घर में? चिंटू और चिंकिया, ये इतने सारे बिल्ली के बच्चे हमारे घर में क्या कर रहे हैं? जल्दी इन्हें भगाओ यहाँ से। अरे मम्मी, ये बिल्ली के बच्चे हमारे साथ खेल रहे हैं, इन्हें यहाँ से मत भगाओ। नहीं नहीं भगाओ भगाओ, नहीं तो ये सब तुम्हें और मुझे काट लेंगे। ये देखो मम्मी, ये मुझे नहीं काट रही है, ये तो केवल छोटे छोटे बच्चे हैं। अरे वो टेम्पो वाला रुक जा, मुझे बचा ले इस खतरनाक बिल्ली से। और तेज भगा टेम्पो को। अबे सुपर हीरो, क्या हुआ? तू टेम्पो में क्यों बैठ गया? अरे चिंटू के पापा, मेरे पीछे एक बहुत ही खतरनाक बिल्ली पड़ गई है। लेकिन क्यों? वो मैंने उसके बच्चे को साइकिल से कुचल दिया था, इसीलिए। क्या? तब तो तू बड़ा ही कमीना है रे। बताओ, एक बिल्ली के बच्चे को ही कुचल दिया। अब गलती हो गई तो मैं क्या करूं? जाकर उस बिल्ली से माफी मांग। अगर माफी मांगने गया तो वो मुझे काट लेगी। तूने एक बिल्ली के बच्चे को कुचला है तो तू मेरे टेम्पो से उतर जा। ये क्या बोल रहे हो चिंटू के पापा? वो बिल्ली एकदम भिलाई बैठी है, वो मुझे खा जाएगी। चल उतर। Oh, no. अब मैं और नहीं भाग सकता। तू ले ले अपने बच्चे का बदला। नहीं। मजा आ रहा है बिल्ली के बच्चों। हाँ चिंटू, इन्हें बहुत मजा आ रहा है। देखो वो बड़ी बिल्ली भी आ गई। लेकिन वो सुपर हीरो कहाँ है? ये बिल्ली तो उसे ही पकड़ने के लिए गई थी। उस बिल्ली को मैं छोड़ूंगा नहीं, उसके सभी बच्चों को खूब मारूंगा। उस कमीनी बिल्ली ने मुझे काट काट कर मेरी हालत खराब कर दी है। क्यों बे सुपर हीरो, मजा आ रहा है और बिल्ली के बच्चे को कुचलेगा? कितनी बुरी तरह से काटा है। आय हाय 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 हाय, तेरे कच्छे तक फाड़ दिया उसने। हंस लो, एक एक से बदला लूंगा, किसी को नहीं छोड़ूंगा। बहुत मजा आया झूला झूल कर। चलो अब घर चलते हैं। अरे कोई उसे पकड़ो पकड़ो, वो बिल्ली के बच्चे को लेकर भाग रहा है। अरे सुपर हीरो, छोड़ दे उस बिल्ली के बच्चे को। उस बिल्ली ने मुझे बहुत काटा है, मैं इसके बच्चे को जंगल में ले जाकर छोड़ दूंगा, वहाँ शेर इसे खा जाएगा। अरे सुपर हीरो, छोड़ दे उस बिल्ली के बच्चे को। उस बिल्ली ने मुझे बहुत काटा है, मैं इसके बच्चे को जंगल में ले जाकर छोड़ दूंगा, वहाँ शेर इसे खा जाएगा। चिंटू, रोको उसे, वो बिल्ली के बच्चे को लेकर भाग रहा है। मैं कैसे रोकूं उसे? वो तो उड़ रहा है और मैं नहीं उड़ सकता। बिल्ली मौसी, रो मत, हम तुम्हारे बच्चे को सही सलामत लेकर आएंगे उस सुपर हीरो के बच्चे से। लेकिन पता नहीं वो बिल्ली के बच्चे को लेकर कहाँ गया है। अरे उसने बोला था कि वो बिल्ली के बच्चे को जंगल में लेकर जा रहा है शेर को खिलाने के लिए, तो अब जंगल में जाए कैसे?
खिला दूंगा। तुम्हारी मम्मी बिल्ली ने मुझे बहुत काटा है, मेरे कच्चे तक फाड़ दिया उसने। सुना तू बिल्ली का बच्चा, ये शेर के दहाड़ने की आवाज है। वो बहुत ही भूखा होगा, तुझे एक ही झटके में खा जाएगा। इस स्कूटर से हम कब तक जंगल में पहुंच जाएंगे चिंटू? 1-2 घंटे में पहुंच जाएंगे। तो थोड़ी और तेज चलाओ स्कूटर को, हमें वहां जल्दी पहुंचना ही पड़ेगा। ये स्कूटर अब और तेज नहीं भाग सकता। अरे चिंटू, वो बिल्ली और उसके दोनों बच्चे हमारे पीछे पीछे आ रहे हैं। अरे तो उन्हें मत आने दो, नहीं तो आगे वाले गांव में बहुत ही खतरनाक कुत्ते रहते हैं, वो काट लेंगे उन्हें। अरे बिल्ली मौसी, तुम हमारे साथ मत आओ, वापस चली जाओ। अरे चिंटू, वो तो वापस जा ही नहीं रहे हैं। रुको, मैं समझाता हूँ उन्हें। चल तुझे यहीं पर छोड़ता हूँ और वहाँ जाकर शेर के आने का इंतजार करता हूँ। ये जंगल के सारे शेर कहाँ मर गए? एक भी यहाँ आसपास नहीं दिख रहा। अरे शेर, तू सिर्फ बोलता ही रहेगा क्या, या फिर यहाँ आकर इस बिल्ली के बच्चे को निपटाएगा? अरे वाह, शेर ना सही, चलो अब सांप ही उस बिल्ली के बच्चे को खाएगा। अब उसे निकल भी ले सांप के बच्चे, कि सिर्फ उसे देखता ही रहेगा। अब मजा आएगा बिल्ली और सांप का खेल देखने में। अब खा ले सांप उस बिल्ली के बच्चे को। खा ले, जल्दी जल्दी खा ले। अरे बिल्ली मौसी, तुम अपने बच्चों को लेकर घर चली जाओ। मैं और चिंकी जा रहे हैं ना तुम्हारे बच्चे को लाने के लिए। अरे अरे, ये तो नहीं जाने के लिए बोल रही है चिंटू, ये बिल्कुल पगला गई है अपने बच्चों के लिए। चल आ जा स्कूटी पे। अब तुम दोनों मत आना, चले जाओ वापस अपने घर। हमारे साथ सिर्फ तुम्हारी मम्मी जाएगी। ये लो, अब ये दोनों भी जाएंगे हमारे साथ। तो चलो अब जंगल में चलते हैं। अरे चिंटू और चिंकी, तुम दोनों इतनी सारी बिल्लियों को लेकर कहाँ जा रहे हो? पापा, हम जंगल में जा रहे हैं। वो सुपर हीरो इस बिल्ली के एक बच्चे को जंगल में लेकर भाग गया, और वो इस बिल्ली के बच्चे को शेर का खाना बनाएगा। क्या? अरे तो जल्दी जाओ और उसे बचा कर लाओ, तब तक मैं पुलिस को लेकर आता हूँ जंगल में। ठीक है पापा, हम जा रहे हैं। सुपर हीरो कितना कमीना है, बताओ, उस बिल्ली के काटने का बदला उसके बच्चे से ले रहा है। अब तू भी कूद उसके पीछे, सांप के बच्चे। अब कहाँ भाग के जाएगा तू बागर बिल्ला, अब सांप तुझे खा जाएगा। अरे तोरी के, ये क्या हो गया? बिल्ली का बच्चा बच गया और सांप को न्योला लेकर चला गया। चला था बिल्ली को खाने, और अब खुद ही एक न्योले का खाना बन गया। आ गया शेर, आ गया शेर, आ गया शेर, आ गया शेर। अब मजा आएगा जब शेर उस बिल्ली के बच्चे को खाएगा। उधर देख शेर के बच्चे, उधर है तेरा शिकार, जा जाकर खा ले उसे। आ गया शेर, आ गया शेर, आ गया शेर, आ गया शेर। अब मजा आएगा जब शेर उस बिल्ली के बच्चे को खाएगा। उधर देख शेर के बच्चे, उधर है तेरा शिकार, जा जाकर खा ले उसे। ये कमीना शेर उधर देख क्यों नहीं रहा? अबे शेर के बच्चे, उधर देख, उधर है तेरा शिकार। अरे ये शेर का बच्चा वापस जाने लगा, मुझे उसे रोकना ही होगा। अबे शेर का बच्चा वापस मत
गया है। अबे चिंटू, ये जंगल तो बहुत ही डरावना लग रहा है और बहुत बड़ा भी। हाँ चिंकी, इस जंगल में सभी जानवर रहते हैं, जैसे हाथी, लोमड़ी, बाघ, शेर और चीता सभी रहते हैं। लेकिन हम इस बिल्ली के बच्चे को इतने बड़े जंगल में कहाँ ढूंढेंगे? चलो जंगल के और अंदर चलकर उसे ढूंढते हैं। नहीं नहीं चिंटू, जंगल के और अंदर मत जाओ, नहीं तो शेर और भालू हमें पकड़ लेंगे। डरो मत, पापा भी पुलिस को लेकर जंगल में आते ही होंगे। पुलिस पुलिस, अरे कोई पुलिस है यहाँ पे? पुलिस पुलिस, अबे वो पुलिस सो गया क्या? अरे ये तो घोड़े बेचकर सो रहा है, उठ ही नहीं रहा। अब क्या करूं? चोर आ गए, चोर आ गए, चोर आ गए! भागो भागो भागो, सब अपनी अपनी रुपया पैसा बचाओ, भागो भागो! अबे रुक, कोई भी चोर नहीं आए हैं, मैंने मारा है तुझे। लेकिन तुमने मुझे क्यों मारा? अरे तुम जल्दी चलो मेरे साथ जंगल में। मैं क्यों जाऊं तुम्हारे साथ जंगल में? अरे चिंटू और चिंकी जंगल में चले गए हैं और उनकी जान खतरे में है। क्या? अरे तो जल्दी चलो। देखो ये रहा तुम्हारा शिकार, अब जाके खा भी ले उस बिल्ली के बच्चे को, कमीना शेर। पकड़ पकड़ उसे, जल्दी पकड़। अबे शेर के बच्चे, तू खा खा के कितना मोटा हो गया है बे, तू एक बिल्ली का बच्चा भी नहीं पकड़ पा रहा। ये लो, ये थुलथुला शेर गिर गया। अबे तू क्या शेर बनेगा रे? अबे तू थोड़ा कम खाता तो तू इस तरह पेड़ में नहीं फंसता। खा खा के मोटा हो गया है, रुक तुझे निकालता हूँ। या! अबे तू ये क्या कर रहा है? अब तू मुझे ही खाएगा क्या? अब मुझे खा के दिखा। चल तू उस बिल्ली के बच्चे को ही खा। चिंटू, कब से हम उसे ढूंढ रहे हैं लेकिन वो मिल ही नहीं रहा। अरे चिंकी धीरे धीरे बोल, देख वहाँ पर एक बाघ है। चलो वहाँ उस पेड़ के पीछे छुप जाते हैं, तब हम उससे बच जाएंगे। नहीं नहीं, हमारे पास स्कूटर है, वो बाघ हमें नहीं पकड़ पाएगा। अरे वो बाघ है, वो स्कूटी से भी तेज भागता है। तो चलो जल्दी छुप जाते हैं। चिंटू, अगर हम यहाँ ऐसे ही छुपे रहे तो हम इस बिल्ली के बच्चे को नहीं ढूंढ पाएंगे। जब तक वो बाघ वहाँ से नहीं जाएगा तब तक हम यहीं छुपे रहेंगे। ये देख मोटा शेर, अब मैं इसे पकड़ लिया हूँ, अब ये कहीं नहीं भाग पाएगा। अब आके खा ले इसे। अरे दादा काट लिया, बस अब बहुत हो गया, अब तुझे शेर को खिला के ही मानूंगा। अरे चिंटू, वो बाघ तो इधर ही आ रहा है, अब क्या करें? चुपचाप ऐसे ही छुपी रहो, अगर उसने हमें देख लिया तो हम सब उसका खाना बन जाएंगे। Oh no! अब तो मैं भागूंगी। तू ये क्या कर रही है? रुक, भागने की कोशिश भी मत करना। लेकिन मुझे बहुत डर लग रहा है चिंटू, डर तो मुझे भी लग रहा है। चिंटू देखो बाघ चला गया, अब हम बच गए। तो अब चलो उसे ढूंढते हैं। बहुत अच्छा हुआ जो तू इस कुएं में गिर गया। अब तू वहीं भूखे प्यासे मरेगा और मैं यहाँ बैठ के देखूंगा तुझे मरते हुए। अब तू वहीं भूखे प्यासे मरेगा और मैं यहाँ बैठ के देखूंगा तुझे मरते हुए। अरे बिल्ली का बच्चा, इतना देर हो गया तुझे कुएं में गिरे हुए, लेकिन तू डूब क्यों नहीं रहा बे?
तक तू डूब के मर नहीं जाता। चिंटू, ये जंगल तो बहुत बड़ा है, कब से हम चल रहे हैं, लेकिन ये जंगल खत्म ही नहीं हो रहा। अरे चिंकिया, तुझे कुछ सुनाई दिया? हाँ चिंटू, लेकिन इतना तेज आवाज किस जानवर की है? शेर की और किसकी? क्या फिर से शेर आ रहा है? बाप रे बाप, ये कितना बड़ा शेर है। कहाँ शेर है, कहाँ शेर है? आगे देखो। Oh no! चलो पेड़ पर आ जाओ चिंकी। अरे उन 3 बिल्लियों को भी पेड़ पर आने के लिए बोलो। अरे ओ बिल्ली मौसी, तुम अपने दोनों बच्चों को जल्दी पेड़ पर लेकर आ जाओ, नहीं तो शेर तुम सबको खा जाएगा। अरे वो तीनों तो पेड़ पर आ ही नहीं रहे हैं, अब क्या करे चिंटू? अबे वो बिल्ली सुनाई नहीं दे रहा है क्या? जल्दी पेड़ पर आ जाओ, शेर पास आ गया है। लगता है शेर अब उन सबको खा जाएगा। भागो और तेज भागो, नहीं तो शेर तुम्हें पकड़ लेगा। चलो चिंटू, हम उन बिल्लियों को बचाते हैं। पगला गई हो तुम? अगर हम पेड़ से नीचे उतरे तो शेर हमें ही खा जाएगा। अरे एक बिल्ली का बच्चा गिर गया। अपनी आँख मूंद लो चिंकी, अब शेर उसे खा जाएगा। अरे चिंटू, वो देखो, उन बिल्लियों की माँ उस शेर से लड़ गई है अपने बच्चों को बचाने के लिए। अरे हाँ रे चिंकिया, वो बिल्ली मौसी तो बड़ा ही बहादुर है। बताओ, इतने बड़े शेर से लड़ गई। बहुत बढ़िया बिल्ली मौसी, उसे छोड़ना मत, दौड़ा दौड़ा कर काटो उस शेर के बच्चे को। हम तो झूठ मूठ के ही डर रहे थे चिंटू, हमें तो पता ही नहीं था कि वो बिल्ली मौसी इतनी बहादुर है। अरे तू तो डूब ही नहीं रहा बे बागर बिल्ला। रुको, अब एक बड़ा सा पत्थर गिरा कर डुबाता हूँ तुझे बिल्ली के बच्चे। अरे तू फिर से बच गया, रुको एक और पत्थर लाता हूँ। अरे तू बार बार बच कैसे जा रहा है बे? मेरा तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। चिंटू के पापा, वो दोनों जंगल में गए कैसे? अरे एक बिल्ली के बच्चे को सुपर हीरो जंगल में लेकर भाग गया था, उसे शेर को खिलाने के लिए। उसे ही बचाने के लिए चिंटू और चिंकी जंगल में चले गए हैं। अरे तब तो वो सुपर हीरो बड़ा ही कमीना है। तुम देखना चिंटू के पापा, मैं उसे पकड़कर जेल में बंद कर दूंगा। पहले जल्दी जंगल में चलकर उसे पकड़ो, फिर उसके बाद उसे जेल में बंद करना। अरे तुम चिंता मत करो, हम जंगल में बहुत ही जल्दी पहुंच जाएंगे। चिंकी, अब हमारे सामने कितना ही बड़ा शेर क्यों न आ जाए, अब हम नहीं डरेंगे उससे, क्योंकि हमारे साथ है बहादुर बिल्ली। हाँ चिंटू, अब हम बिल्ली के बच्चे को बिना डरे खोज सकेंगे। तो चलो जंगल के और अंदर चलते हैं, जरूर वो सुपर हीरो वहीं इस बिल्ली के बच्चे को लेकर गया होगा। बड़ी तेज भूख लग रही है, अब क्या करूं? चलता हूँ आम तोड़ कर लाने और यहीं बैठ कर खाऊंगा, इस बागर बिल्ले को डूबते हुए देखकर। अरे चिंटू, इस बिल्ली के बच्चे की चिल्लाने की आवाज आ रही है कहीं से। अरे हाँ चिंकिया, मुझे भी सुनाई दे रहा है, लेकिन आवाज आ कहाँ से रही है? यहाँ आसपास तो कोई भी नहीं दिख रहा। चिंटू देखो, वहाँ एक कुआं है, कहीं ये आवाज वहीं से तो नहीं आ रही है? अरे कुएं के अंदर कोई जानवर थोड़ी ही रहता है कि आवाज कुएं से आएगी। हाँ तुम भी ठीक कह रहे हो, लगता है ये किसी और जानवर के बच्चे की आवाज है। चलो आगे चलकर ढूंढते हैं। लगता है ये किसी और जानवर के बच्चे की आवाज है, चलो आगे चलकर ढूंढते हैं। Oh no! अरे चिंटू,
मुझे लगता है कि आवाज उस कुएं से ही आ रही है। ठीक है चलो, तुम कहती हो तो एक बार चल कर देख लेते हैं कि उस कुएं के अंदर क्या है जो इतना चिल्ला रहा है। अरे अब तुम सब कहाँ जा रहे हो? जल्दी स्कूटर पे आ जाओ, ये जंगल बहुत ही खतरनाक जानवरों से भरा पड़ा है, वो तुम्हें खा जाएंगे। देखो चिंटू, वो तीनों बिल्लियां भी उस कुएं के पास जा रही हैं। चलो अब हम भी वहाँ चलते हैं। हाँ चलो। देखा चिंटू, मैंने कहा था ना कि कुआं में ही इस बिल्ली का बच्चा है। वो सुपर हीरो कितना कमीना है रे चिंकिया। बताओ, उसने बिल्ली के बच्चे को कुएं में फेंक दिया, उसे वहीं मरने के लिए। ये सब छोड़ो, पहले ये सोचो कि अब हम उसे कुएं में से बाहर निकाले कैसे। रुको, मैं भी कुएं में कूद जाता हूँ और उसे बचा लूंगा। लेकिन फिर तुम्हें कौन बचाएगा? हाँ, तुम भी ठीक कह रही हो, मुझे तो तैरना भी नहीं आता, मैं तो कुएं में डूब ही जाऊंगा। तो फिर कैसे निकाले उसे? तुम मेरे पैरों को पकड़ो, मैं कुएं में उल्टा लटक कर उस बिल्ली के बच्चे को पकड़ कर बाहर खींच लूंगा। ठीक है, तो अपना पैर इधर करो, पकड़ो। मैंने तुम्हारा पैर पकड़ लिया है चिंटू। अब तुम बिल्ली के बच्चे को पकड़कर ऊपर लाओ। ठीक है, कस के मेरा पैर पकड़े रहना, छोड़ना मत। मैं बिल्ली के बच्चे को पकड़ने की कोशिश करता हूँ, तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारा पैर नहीं छोड़ूंगी, बस तुम उसे पकड़ो। Oh no! अरे मैं इस बिल्ली के बच्चे के पास नहीं पहुंच पा रहा हूँ, तुम मुझे थोड़ा और नीचे करो। ठीक है, करती हूँ। अबे वो बिल्ली का बच्चा, मैं तुम्हारे पास तक नहीं पहुंच पा रहा हूँ, तुम कूद के मेरे पास आने की कोशिश करो। थोड़ा और दम लगा के कूदो। चिंकी, मुझे थोड़ा और नीचे करो, तब मैं उसे पकड़ पाऊंगा। नहीं, अब और नीचे नहीं करूंगी। लेकिन क्यों? अगर और नीचे किया तो मैं और तुम दोनों हमेशा के लिए ऊपर चले जाएंगे। तो फिर मेरा पैर पकड़े ही रहना, मैं उसे पकड़ने की कोशिश करता हूँ। चल एक बार और कूद बिल्ली के बच्चा। Oh no! अरे ये क्या चढ़ने लगा मेरे ऊपर, दिख ही नहीं रहा कि क्या है ये। चिंटू, तुम ऊपर आ जाओ, मेरे ऊपर कुछ चढ़ गया है, उसे हटाना है। अरे छोड़ो उसे, तुम भी बहुत डरपोक हो चिंकिया, कोई कीड़ा ओड़ा होगा, तुम बस मुझे पकड़े रहना। ठीक है चिंटू। सा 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 सा। अब तुम सासा सासा क्या करने लगी चिंकिया? सांप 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 सांप, कहाँ है सांप? मेरे ऊपर। क्या? डरना मत और मेरा पैर तो बिल्कुल भी मत छोड़ना। अरे मेरे बचाओ, सांप आ गया। नहीं। बचाओ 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 बचाओ, मुझे बचा ले रे चिंकिया, मुझे तैरना नहीं आता, मैं कुएं में डूब जाऊंगा। मैं अब वहाँ उस कुएं के पास नहीं आऊंगी, वहाँ पर सांप है। अबे जल्दी आ, नहीं तो मैं डूब जाऊंगा। नहीं, मैं नहीं आऊंगी। बचाओ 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 बचाओ, मैं डूब रहा हूँ। चिंटुआ के पापा, हम तो जंगल में आ गए हैं, लेकिन चिंटू और चिंकिया कहीं नहीं दिख रहे हैं। अरे चलते रहो, ये जंगल बहुत बड़ा है, वो सब जंगल के और अंदर होंगे। अरे देखो, वहाँ कोई पत्थर पर खड़ा है। अरे वो चिंकी है, जल्दी चलो वहाँ। अरे चिंकी, तुम वहाँ क्या कर रही हो? और चिंटुआ कहाँ है? अरे पापा, चिंटुआ बिल्ली के बच्चे को बचाते बचाते उस कुएं में गिर गया है।